Gajab बेइज्जती तो तो इनकी मेहनत बड़ी अबे मेरी वीडियो बन रही है, मुझे पता ही नहीं है, मैं बालों के साथ मस्तियाँ कर रहा हूँ। मैं सोचा वीडियो बंद है, अपने में देख रहा हूँ। अरे काम ही है दी। तो दोस्तों ये थी वीडियो आज की हमारी। तो दोस्तों मिलते हैं अगली ऐसी